वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल सिद्धू मोटर्स। तो जो इस चैनल पे नए हैं प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, हमारे को सपोर्ट करें। तो आज लेके हैं आपके लिए नया क्रिएशन। तो चलिए देखते हैं नया क्रिएशन। ये वाला मॉडल हमारे पास मिस्टर जगन्नाथ जी जो कि बेंगलोर से हैं, उन्होंने ऑनलाइन बुक किया था 2 मंथ पहले। तो ये वाला मॉडल हो गया रेडी। उन्होंने एक यूट्यूब पे ब्लू कलर का एक जिप्सी देखा था, वो किसी दिल्ली के किसी भाई ने रेडी किया हुआ है। तो उन्होंने फ़ोटो दिया, सेम मॉडल हमको वैसा ही बनाने के लिए बोला, तो हमने वैसा ही सेम मॉडल रेडी कर दिया है। जैसा कि आपने देखा ये ब्लू कलर वाला मॉडल है, जो उसका टोटल जो वर्क है बॉडी लाइन का वो फाइबर में हुआ है। अपने वाला पूरा वर्क जो है मेटल में किया हुआ है, बम्पर भी मेटल में है और ग्रिल मेटल में है। और इसके इंजन की बात करें तो इसमें कंपनी जिप्सी जो आता है उसी का ओरिजिनल इंजन पेट्रोल इंजन जो आता है MPFI 1.3 लीटर वाला, सेम इंजन डाल दिया हमने। और कंपनी का रेडिएटर डाल दिया MGP का जो आता है जिप्सी का साथ का ओरिजिनल। और कंपनी का बैटरी हमने उनका डाल दिया इसके अंदर, क्योंकि इसका लाइटिंग वगैरह लग गया LED इसके अंदर, तो थोड़ा बैटरी इसके अंदर हैवी होना चाहिए, इसलिए हमने बड़ा बैटरी दिया है। और ये वाला मॉडल पावर स्टीयरिंग, पावर ब्रेक, AC के साथ रेडी है और पावर विंडो है इसका। तो साइड की बात करें, साइड में बिल्कुल सेम फंडर लाइनिंग ब्लैक की हुई है ब्लू कलर की तरह। और जो मैक व्हील दिए हुए हैं ये ऑफ रोड टायर और टायर हैं, हमारे फंडर कंपनी के टायर हैं, मैक व्हील के साथ दिए हुए हैं। और जो साइड मिरर की बात करें, साइड मिरर इसमें बोलेरो के लगे हुए हैं, महिंद्रा बोलेरो जो आती है। और अंदर के इंटीरियर बिल्कुल सेम जिप्सी का ही है, डैशबोर्ड वगैरह। और जो अंदर सीट लगी हुई है हुंडई क्रेटा गाड़ी की सीट लगी हुई है डबल जैक वाली। जैसे जो स्टीयरिंग व्हील है ये वैगनर का लगा हुआ है, मारुति वैगनर का, और पावर विंडो के साथ है ये गाड़ी। और अंदर में इसमें एक हमने सनरूफ फिटिंग कर दिया है इलेक्ट्रॉनिक। अंदर से दिखाना चाहूँगा आपको मैं, इलेक्ट्रिकल सनरूफ फिटिंग किया हुआ है इसके अंदर। और पीछे का एक्स्ट्रा डोर लगा हुआ है, पीछे में सोफा सीट लगा हुआ है। अब चलते हैं इसकी बैक की तरफ, आपको दिखाते हैं। इसमें बैक में एक नया क्रिएशन किया हुआ है, जो कि पहले एक ब्लू कलर में इसी गाड़ी में किया हुआ था। ये डिग्गी सिस्टम बना दिया पीछे इसके, कोई लगेज वगैरह रखने के लिए, आपको कहीं टूर पे जा रहे हो तो पीछे ये भी ओपन हो जाता है और ये भी ओपन हो जाता है। ये लॉक भी हो जाता है। और 5th टायर इसमें हम लगा नहीं सकते, क्योंकि इसमें जो पीछे का इसका इंचेस है ये कमज़ोर पड़ जाता है। 5th टायर ज़्यादा हैवी वेट हो जाता है इसका, इसीलिए हमने। और बम्पर की बात करें, रियर बम्पर में जैसे ये कंपनी का ओरिजिनल जिप्सी का बम्पर है, इसको थोड़ा बहुत कस्टमाइज किया हुआ है। जैसे ये लाइटें लगी हुई है LED वगैरह, ये इस टाइप की। और इस साइड में सेम वैसा ही फंडर लाइन ब्लैक है। और ये पीछे का एक डोर फिट किया हुआ है इसके अंदर, ताकि बैठने में, पहले वाला मॉडल हमने रेडी किया था जो, बैठने में इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, सीधा पैसेंजर बैठ सकता है इसके पीछे। जो पहले वाला मॉडल था हमारा, उसमें एक डोर नहीं लगा हुआ था, उसकी एंट्री आगे से ही पीछे जाने की थी, इसीलिए इसमें एक्स्ट्रा डोर फिटिंग किया हुआ है। और ये वाला मॉडल मिलिट्री जिप्सी आता है आर्मी का, आर्मी जिप्सी से रेडी करते हैं हम। हमारे पास 2000 मॉडल से लेकर 2010 मॉडल तक गाड़ियाँ आती रहती हैं, कोई 2005 भी आती है, 6 भी आती है, वैसे ही मॉडल रेडी करते हैं। अगर किसी ने अपना जिप्सी मॉडिफाई करवाना है वो भी कर देते हैं हम। अगर किसी के पास अपना जिप्सी नहीं है तो उन्होंने हमारे से गाड़ी लेना है पूरा, तो कंप्लीट गाड़ी हमारे से मिल जाएगा। वैसे तो मेरे पास नेपाल से बहुत सारे कॉल आते हैं, तो नेपाल के कस्टमर के लिए बोलूँगा मैं कि उसके उधर से गाड़ी आने की सुविधा हमारे पास है, ट्रांसपोर्टिंग है। नेपाल से गाड़ी हमारे पास आ जाएगी और यहाँ से मॉडिफाई होकर चली जाएगी वहाँ पे। बहुत सारे कस्टमर नेपाल से कॉल करते हैं कि हमारी गाड़ी मॉडिफाई करवानी है, कैसे मॉडिफाई होगी वो। उसी टाइप वो उधर से लोडिंग कर देंगे गाड़ी, हमारे पास गाड़ी पहुँचेगी तो हम इधर से मॉडिफाई करके वहाँ को दे देंगे। जो भी कस्टमर की रिक्वायरमेंट होती है वैसा ही हम मॉडिफाई कर देते हैं, जैसा कस्टमर चाहता है। अगर किसी के पास अपना ड्राइंग है, कुछ अच्छा बनाना है, वैसा बन जाएगा। तो दोस्तों बहुत सारे कस्टमर फ़ोटोस मांगते हैं अपने से व्हाट्सएप पे, बहुत सारे कस्टमर कॉल करते हैं, हम कॉल उठा नहीं पाते। तो ये हमारा इंस्टाग्राम है सिद्धू मोटर के नाम पे, यहाँ पे आप हमारे फ़ोटोज़ दे सकते हो। नया मॉडल हम अपडेट करते हैं, अपडेट करते रहते हैं। और ये हमारा फेसबुक पेज है बलवंत सिंह सिद्धू के नाम पे, यहाँ पे फ़ोटो दे सकते हो आप। और अगर किसी ने ओपन जीप बनवाना है इस टाइप का, मिनी मोस्टर टायर, बिग मोस्टर टायर आते हैं, ऐसा जीप बनाते हैं। अगर थार टाइप किसी ने मॉडिफाई करवाना है, थार ही मॉडिफाई करते हैं हम। किसी के पास अपना बोलेरो गाड़ी है या किसी के पास अपना ओल्ड जीप है, उसको मॉडिफाई करवाना है, वो भी कर देते हैं हम। जैसी कस्टमर की रिक्वायरमेंट है वैसा ही कस्टमर ऑर्डर बुक करता है। और हमारे पास अवेलेबल में कोई भी गाड़ी नहीं रहता, ओनली ऑर्डर बेस पे गाड़ी रेडी करते हैं। अगर गाड़ी के ऊपर कोई लोन की फैसिलिटी नहीं होती, कोई EMI नहीं है,
ओनली कैश में ही गाड़ी ये मिलती है। डायरेक्ट आप ऑनलाइन ऑर्डर बुक कर सकते हो अपना। ऑल इंडिया ये वाली गाड़ी फ़ॉरेन में भी जा सकती है, हमारे पास सुविधा है। फ़ॉरेन में बाई शिप जाएगी। अगर किसी ने फ़ॉरेन से विदेश में गाड़ी चाहिए किसी को, वो भी हमारे पास सुविधा है, हम विदेश में भेज सकते हैं गाड़ी। लेकिन ऑर्डर करने के लिए फ़र्स्ट पेमेंट आपको 2 लाख जिप्सी के लिए एडवांस करनी पड़ेगी। नेक्स्ट जैसे गाड़ी का आपको फ़ोटो मिलेगा, अपडेट मिलता रहेगा, वैसे ही आपको पेमेंट पे करनी पड़ेगी। ओके सर दोस्तों, तो दिखाते हैं इसका छोटा सा टेस्ट ट्रायल ऑन रोड। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।